कितनी बुरी बात है कि पावर वॉच तुम जैसे नासमझ बच्चों के पास है। नासमझ बच्चा, बिजली की धार का हमला, अब बच के दिखाओ। अगर तुम सच में तलवार से लड़ना चाहते हो तो चलो तलवार से लड़ते हैं। एनर्जी की तलवार। ये वही तलवार है जिसकी एक बार से ही जो हार गया था। संभल कर बबू भाई। बिजली की तेजी। पूरी बाबा, कैप्टन काइजो बहुत अमेजिंग है। किसकी तरफ हो तुम? फोर्स फील्ड की रुकावट गायब हो गई। हाँ? वो गायब कैसे हो गई? लगता है उसकी सारी एनर्जी उस तलवार पर फोकस थी और इसीलिए फोर्स फील्ड रुकावट की एनर्जी खत्म हो गई। यही सही मौका है। काइजो का ध्यान मोबो बॉय पर है। तब तक हम जाकर फैंग को बचा लेते हैं। तो चलो। हे, संभल कर, हमें लहाब की ताकत का अंदाजा नहीं है। तुम ठीक तो हो? हाँ, पर वो कैसा हमला था? इतनी भी जल्दी क्या है? क्यों ना हम पहले कुछ पी लेते हैं? चीची, वो तो गंदा पानी पी रहा है। हे, इसकी प्रॉब्लम क्या है? बहुत ही यम्मी है। यही तो मेरी खासियत है कि मैं जहरीले केमिकल्स पीकर उन्हें प्लाज्मा एनर्जी में बदल सकता हूँ। ये देखो। मैं जितना ज्यादा जहरीली चीजें पीऊंगा मैं उतना ही ताकतवर बन जाऊंगा। जहरीले प्लाज्मा का हमला। जल्दी भागो। वक्त नहीं है। अपनी ताकतें मुझे दे दो, क्योंकि सिर्फ चुनिंदा लोग ही पावर स्पीयर्स की ताकत का इस्तेमाल कर सकते हैं। समझ गए? पर मुझे पृथ्वी को बचाने के लिए ये चाहिए। तुम पृथ्वी को बचाना चाहते हो?